बिछड़ कर गई जिन कदमों से, मिलन की धरा पर उनका गिरना अभी शेष है। जो छोड़ेंगे धरा पर प्रेम के चिन्ह, उन पदचिन्हों का मिलन अभी शेष है। विरह की अगन ने जलाया प्रेम की धरा को, प्यास से शीतल हो गए बीज प्रेम के। उस धरा का हरा होना और बीजों का अंकुरन होना अभी शेष है।